तो हेलो गाइस, इलेक्ट्रिकल स्किल में आपका फिर से स्वागत है। तो चलिए आज आप सबको बताने वाला हूँ कि सीलिंग फैन में किस तरह बॉडी शॉट को चेक किया जाता है। तो आपको पहले सीज लैंप ले लेना इस तरह करके। उसके बाद एक एक टर्मिनल को जो कॉइल के अंदर से आएंगे उसको बॉडी पे कहीं पे आप टच कर सकते हैं। देखिए तो यहाँ मेरे कोई रिस्पॉन्स नहीं। देखिए इस तरह अगर बॉडी में अगर स्पार्क आ रहा है हम देख सकते हैं, आपको अगर नज़र आ रहा हो तो देखिए बॉडी में पूरा स्पार्क ये शॉट किया हुआ है। यहाँ पर देखिए हर लीड पर भी ऐसा ही बता रहा है, हमको रिस्पॉन्स दे रहा है। तो आपको ये वाइंडिंग कराना पड़ेगा नया। चलिए इसको वाइंडिंग हम लोग को कैसे सुधारना पड़ेगा। इसी तरह मल्टीपल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहें, लाइक सब्सक्राइब एंड कमेंट करें। धन्यवाद।